इस चीज़ के लिए तो इस सेटअप पे आप जितने पैसे लगाना चाहें वो भी कम। इंटरमीडिएट तो एक हमारा बेसिक से ऊपर वाला पार्ट आ गया कि जो हम यूट्यूबर्स को भी देखते हैं कि वो यूज़ कर रहे हैं। अच्छा। जो ये हाई एंड है सर, कि हर कोई नहीं यूज़ करता, हर कोई अफोर्ड भी नहीं कर पाता, ये इतना हाई एंड है। मैं इसकी तो सर मैं कोई अप्रॉक्स कॉस्टिंग भी नहीं बता सकता। अच्छा। क्योंकि इसकी बारे में अगर मैं बताना शुरू करूंगा तो सर आपकी वीडियो भी छोटी पड़ जाएगी। तो इसके बारे में अप्रॉक्स मैं आपको यही बता सकता हूँ कि ये इतना हाई एंड है, अगर आप इसको एक बार यूज़ कर लेते हैं तो आपका किसी भी मशीन पे हाथ डालने का मन नहीं। तो सिमिलरली अगर आप आज के टाइम पे देखें, आईफोन्स की अगर मैं बात करूं, इनकी रिपेयरिंग इतनी डिफिकल्ट हो चुकी है, इतनी टेक्नोलॉजी वास्ट हो गई है। अगर आपको एक सिंपल सी बैटरी रिप्लेसमेंट करनी हो तो आपको एक इंजीनियर के पास जाना पड़ेगा जो आपको प्रॉपर गाइडेंस के साथ उसको आपकी रिपेयर कॉस्ट बता के आपको वो रिपेयर करके देगा। बट आज से पहले टाइम में बेसिक ये है कि अगर आपको कोई गेमिंग पीसी बनाना है तो आपको किस पर्पज़ के लिए, अगर आपको ट्रेडिंग करनी है लोग उसके लिए भी सर गेमिंग पीसी बनाते हैं कि अच्छा, उसके लिए क्यों? प्रोसेसर सर हाई एंड होता है, लैग नहीं होता सिस्टम में, मल्टीपल स्क्रीन का ऑप्शन आ जाता है आपके साथ। अच्छा। तो ट्रेडर्स के लिए बहुत फायदेमंद होता है। उसके साथ साथ जो स्ट्रीमर्स हैं हमारे यूट्यूबर्स, कई बच्चे फोन से भी स्ट्रीमिंग करते हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। नहीं ये चाहिए, बटन चाहिए, ये दिखना चाहिए। नहीं वो अगर मैं ऐसे टैप कर रहा हूँ वो आ रही है ना आवाज, ये मुझे बहुत डर है यार, ये मेरे साथ एक बार हुआ। नहीं आवाज तो आ रही है। हाँ अब बराबर। चल ठीक है, दबा दे। ऑन है। हाँ। हाय दिस इज केशव। तो आज हम जिनसे मिलने आए हैं वो एक आईटी हार्डवेयर टेक्नीशियन है। आज हम इनसे जानेंगे इनका एक्सपीरियंस इस फील्ड में। तो आइए आपको इंट्रोड्यूस कराते हैं मिस्टर पंकुश से। तो हेलो मिस्टर पंकुश। हेलो पिंच। तो पंकुश जी सबसे पहले आप हमें अपने बारे में बताइए। मेरा नाम पंकुश है, मैं एपी सॉल्यूशंस शॉप को ऑन करता हूँ। हमारी शॉप जम्मू में न्यू प्लॉट एरिया में पिछले 8 से 10 साल से यहाँ पे सिचुएटेड है। और हम जिस फील्ड में हैं हम वहाँ पे जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं उनके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले हम गेमिंग पीसी, डेस्कटॉप्स, लैपटॉप्स, प्रिंटर्स, सीसीटीवी कैमरास और भी बहुत सारी जो आईटी के रिलेटेड, टेक के रिलेटेड चीज़ें हैं, हम उन सर्विसेज को प्रोवाइड करते हैं। तो पंकुश जी सबसे पहले हमारे व्यूअर्स को ये बताइए, हम जो हार्डवेयर टेक्नीशियन की बातें कर रहे हैं तो इनसे लोगों को क्या बेनिफिट मिलेगा, लोग हमारी वीडियो क्यों ही देखें? मैं ये बताना चाहूँगा आपके थ्रू, आपकी वीडियोस के थ्रू कि आज के टाइम पे जो गैजेट्स की नॉलेज है, ऐसे तो बेसिक नॉलेज हर किसी पर्सन को होगी, लेकिन गैजेट्स की जो मिनिमम और इसकी मैक्सिमम जो एक्सपर्टीज हैं वो लोगों को नहीं पता है। तो मैं आपके वीडियो के थ्रू जो भी हमारे व्यूअर्स हैं मैं उनको बेसिक नॉलेज बताना चाहूंगा। कई बारी वो चीज लगवा लेते हैं जिसकी हमें नीड नहीं होती, हम उसकी गैजेट के लिए या हम सीसीटीवी कुछ भी कह लें, उनमें बहुत सारी टाइप्स आती हैं, जो चीजें हमें चाहिए हैं और कुछ चीजें नहीं भी चाहिए। तो कई बार हम दिखावे के लिए वो चीजें लगवा लेते हैं जो हमें नीड नहीं होती। जी जी। तो इसलिए मैं आपको बेसिक नॉलेज ये प्रोवाइड करना चाहता हूँ जिससे हमारे व्यूअर्स का कुछ हद तक फायदा हो जाए, कि उनको हेल्प हो जाए कि अगर वो कुछ भी ले रहे हैं या कुछ इंस्टॉल करवा रहे हैं तो उसका एटलीस्ट उनको बेसिक पता हो। जी जी। तो जैसे आपने सीसीटीवी का ही जिक्र किया, हम इस टॉपिक पे आते हैं। आज की डेट में आप समझते हैं कि सीसीटीवी एक नेसेसिटी बन चुका है? बिल्कुल सर, बेसिक नेसेसिटी हो गई है। जिस तरह का अभी हमारा दौर चल रहा है, जगह जगह पे क्राइम्स हो रहे हैं, कुछ भी आप देखिए कहीं ना कहीं आपको सुनाई देगा। तो सीसीटीवी एक हमारा बहुत बेसिक नेसेसिटी हो चुकी है, हर घर पे, हर ऑफिस पे, हर शॉप्स पे। एक हमारे लिए एक प्राइमरी एक चीज बन के आ चुकी है कि जब हम ये लगवाएंगे तो हम थोड़ा सा सिक्योर फील करेंगे। तो जैसे अभी हम सीसीटीवी की बात कर रहे हैं, आजकल अवेयरनेस का तो दौर चल ही रहा है सीसीटीवी के थ्रू। कई लोग हम जैसे भाई या हमारी बहनें जो अफोर्ड नहीं कर सकती हैं, तो आजकल डमी सीसीटीवी भी हमें ऑनलाइन या ऑफलाइन हमें प्रोवाइड किए जाते हैं। तो आप उसको इंस्टॉल करवा के या खुद भी लगा सकते हैं, जिससे जो ये भी शैतानी ताकतें हैं उनके ऊपर डर बना रहे। तो मैं तो यही चाहूंगा कि आप सीसीटीवी को एक नेक्स्ट लेवल पे अगर आप देखें, आज से 8 से 10 साल पहले की टेक्नोलॉजी और आज की टेक्नोलॉजी में बहुत फर्क आ चुका है। पहले अगर हम 2 से 4 सीसीटीवी हम महीने के या हफ्ते के लगाते थे, आज की वही रेशियो हमारी 10 से 20 पहुंच चुकी है, या आपको अप्रॉक्स वैल्यू बता रहा हूँ। तो इन फ्यूचर ये चीजें और भी बढ़ेंगी। सारी डिपेंडेंसी हमारी सीसीटीवी पे रहेगी, चाहे हमारी हाउस होल्ड हो, चाहे हमारे बिजनेसेस हो,
चाहे हमारी एमएनसी कॉर्पोरेट सेक्टर्स हो, सारी जगह ये हमें मैंडेटरी हो जाएगा। जी जी। तो डमी कैमरे का आपने जैसे बताया, वो अगर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता वो बस एज ए प्रिकॉशन के तौर पे लगा सकता है, तो उसको वो बेनिफिट देगा। जी जी। बट अगर कोई सही में सीसीटीवी लगाता है तो उसको घर में फायदा ही होगा उस चीज का। बिल्कुल सर। एक तो डर तो बना ही रहेगा, जी। साथ में फ्यूचर में उसको वो काम ही आएगा। बिल्कुल सर। तो पंकज जी, हमें बताइए कि जैसे आप आईटी हार्डवेयर टेक्नीशियन है, तो काफी फील्ड में आपने बताया कि अलग अलग आपकी एक्सपर्टीज है। जैसे आपने बताया कि आप गेमिंग पीसी वगैरह बनाते हैं, आप सीसीटीवी इंस्टॉल करते हैं। तो हमारे व्यूअर्स ये जानने के बहुत इच्छुक होंगे कि आपने ये सब सीखा कहाँ से? सर देखिए, आजकल तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं। सबसे पहला तो हमारे पास यूट्यूब ही है। अगर किसी बिगिनर को ये चीजें सीखनी है तो हर किसी के पास स्मार्टफोन है, आईपैड्स हैं, लैपटॉप्स हैं, आप उनसे वहां पे जाके यूट्यूब से नॉलेज ले सकते हैं। इसके अलावा इनके कोर्सेज होते हैं, उसके बाद आपकी इंटर्नशिप्स होती हैं किसी शॉप्स पे या किसी कंपनी में, आप जाके वहां से एक्सपीरियंस गेन करके अपना इस लाइन में आप अपना कैरियर बना सकते हैं। जैसे कि जब मेरा स्टार्टिंग टाइम था तो हमारे एक सर थे जिन्होंने मुझे इस फील्ड में जाने के लिए मोटिवेट किया कि आप इस फील्ड में जाइए, अपना टाइम दीजिए, आप एजुकेटेड भी इसी लाइन से हैं। तो स्टार्टिंग में हमने बेसिक डिप्लोमा कोर्सेज किए जो हमारे आजकल इजीली अवेलेबल है, हार्डवेयर नेटवर्किंग के साथ, जिसको हम कहते हैं डीसी हो गए, कंप्यूटर एप्लीकेशंस कहते हैं। और उसके बाद हार्डवेयर कोर्सेज होते हैं जो हमें यहाँ पे हमारे लोकेलिटी जम्मू कश्मीर में इजीली, या कहीं ऑल ओवर पैन इंडिया में अगर कोई देख रहा है तो वहाँ पे भी इजीली अवेलेबल होंगे, वहाँ से आप सीख सकते हैं। उसके बाद जब आपको बेसिक नॉलेज आ जाएगी ये कोर्सेज की, फिर आप जाके अपना एक प्रैक्टिकली कहीं आप किसी शॉप पे जाके अपनी इंटर्नशिप कर सकते हैं और वहाँ से एक्सपीरियंस ले सकते हैं। कस्टमर एंगेजिंग कैसे होती है, उनकी प्रॉब्लम्स को कैसे डिसॉल्व करना है, उनको सॉल्व करना है, वो आप वहाँ से आप सीख सकते हैं। बट बेसिक नॉलेज आपको पढ़ के ही मिलेगी। कहीं आप YouTube पे वीडियोस देख रहे हैं, वहां से आपको ज्यादा हेल्प मिलेगी। जी। जैसे कि मुझे पहले शौक था कि मैं मोबाइल रिपेयरिंग में जाऊं, जहां से जितनी नॉलेज मिली मैंने वहां से लेके वहां पे रिपेयरिंग सीखी। उसके बाद मेरी एक्सपर्टीज बढ़ के मेरी टेक्निकल सेक्टर की तरफ मेरा रुझान काफी था, तो पढ़ाई भी मेरी उसी चीज में चल रही थी, तो मैं इसको कैरी फॉरवर्ड करता गया आगे। तो पंकज जी, आपने जैसे बताया कि आपकी पहले फोन रिपेयरिंग में रुचि थी, तो आपको काफी टाइम हो गया शॉप भी खोले हुए। जी जी। तो आप पुराने टाइम से और अब के टाइम में क्या फर्क देखते हैं फोन रिपेयरिंग में? क्या फोन रिपेयरिंग मुश्किल हो गई है या फोन रिपेयरिंग आसान हो गई है, फोन रिपेयर करना आसान हो गया है? सर देखिए, ये दोनों चीजें अलग अलग हैं। अच्छा। आज से आप 8 से 10 साल पहले के जो हैंडसेट देखेंगे या उस टाइम के जो स्मार्टफोन देखेंगे, जैसे हमारे कीपैड फोन्स की अगर मैं बात करूं, नोकिया 6600, 1100, 1600, 1200 की सीरीज आती थी, तो उनका क्या था कि रिमूवेबल बैटरीज थी, वो कोई भी आम इंसान उसको रिप्लेस कर सकता था। सिमिलरली अगर आप आज के टाइम पे देखें, आईफोन्स की अगर मैं बात करूं, इनकी रिपेयरिंग इतनी डिफिकल्ट हो चुकी है, इतनी टेक्नोलॉजी वास्ट हो गई है। अगर आपको एक सिंपल सी बैटरी रिप्लेसमेंट करनी हो तो आपको एक इंजीनियर के पास जाना पड़ेगा जो आपको प्रॉपर गाइडेंस के साथ उसको आपकी रिपेयर कॉस्ट बता के आपको वो रिपेयर करके देगा। बट आज से पहले टाइम में ये सब नहीं था। वहां पे आप देखेंगे कि अगर उस टाइम पे अगर आईफोन थे, आईफोन 6 का टाइम था, 5 का टाइम था, 4 का टाइम था, तो वहां पे उनकी रिपेयरिंग इजीली थी, पार्ट्स भी सस्ते मिल जाते थे। टिल द डेट आज की अगर हम बात करें, पार्ट्स भी सस्ते मिलते थे और ज्यादातर लोगों को इतनी उस टाइम पे बेसिक नॉलेज नहीं थी कि रिपेयरिंग की क्या कॉस्ट होनी चाहिए। तो उस टाइम पे रिपेयरिंग को हम कह सकते हैं कि इजी थी। आज के टाइम पे, आज की आप टेक्नोलॉजी देखेंगे इतनी वास्ट हो चुकी है सर कि अगर आप एक सिंपल सा सॉफ्टवेयर अपग्रेड करवाने जाएं तो आपको जानकारी नहीं होती है कि अगर आप बीच में किसी को अगर इंटरप्ट कर देंगे आपका फ़ोन डेड हो जाता है। तो उस टाइम से लेके अगर आज की डेट में मैं कहूँ, उस टाइम की रिपेयरिंग में और आज के टाइम में रिपेयरिंग का बहुत मुश्किल आ चुकी है कि आज अगर हमें कुछ रिपेयर करना होगा तो हमें बहुत सारी डिफिकल्टीज का सामना करना पड़ता है। आपको क्या लगता है ये क्या कारण है कि फोन रिपेयरिंग इतनी मुश्किल हो गई है? सर टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ चुकी है, इतनी इंटीग्रेटेड चिप्स आ चुकी हैं, जो नेक्स्ट लेवल है, एआई का जमाना आ चुका है। आप कुछ भी टाइप करते हैं वो आपको एक वर्चुअल इमेज बना के आपको दिखा देता है। आप कहीं हैं, वो कहीं की चीजें आपके साथ रिलेट करके आपको कुछ ना कुछ बना के देगा। ये आने वाले टाइम में सर ये हमारा फ्यूचर रहेगा। एआई का जमाना है। आप देखिए पहले जो हमारे पास एलईडीज आती थी, टीवीज आते थे, तो वो उनकी थिकनेस देखिए टाइम के साथ वो कम हुई। जी। पहले मोटी चीजें आती थी
जो फैलाव में ज्यादा थी। अब आप देखिए कि इतनी स्लिम फिट्स आपके पास टीवीज या चाहे आप लैपटॉप्स की बात कर लीजिए, तो वो इतने स्लिम हो चुके हैं कि वो सिर्फ चिप्स पे काम हो रहा है। जी जी। पहले हम, जैसे आपको पता होगा, पहले आईसीस का जमाना था, कैपेसिटर्स का जमाना था। जी। आजकल सिर्फ इंटीग्रेटेड चिप्स का जमाना है, जो सिर्फ चिप्स पे चलता है आपका। तो इसलिए आज का टाइम और आज से आने वाले 10 साल का टाइम, इस सारी डिपेंडेंसी हमारी टेक पे जाएगी। अगर आज की डेट में कोई डेस्कटॉप लेना चाहता है या कोई लैपटॉप लेना चाहता है, तो इनमें से वो क्या प्रेफर करे? ये अक्सर लोगों को कंफ्यूजन रहता है। सर देखिए, ये बहुत बेसिक सवाल आपने मेरे से पूछा। 99% लोग इस चीज को लेके कंफ्यूज हैं। अच्छा। जैसे हमारे स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं जो 10th पास आउट करके 11th में, 12th में, कॉलेजेस में है, तो उनको नया नया शौक आता है कि हम लैपटॉप ले लें, बट उनके काम का नहीं होता, क्योंकि जो उनकी लेवल की पढ़ाई है वो लैपटॉप के लिए नहीं है। अच्छा। 12th के बाद अगर किसी स्टूडेंट को कोडिंग करनी है, कुछ सीखना है, तो वो लैपटॉप प्रेफर करे। उसकी क्लासेस होती हैं। किसी हमारे लोकल बच्चे को या हमारे बेसिक सोसाइटी की अगर मैं बात करूं, किसी को अगर जिस फैमिली में कभी टीवी नहीं था, उस फैमिली में अगर कोई कंप्यूटर ले रहा बच्चा या डेस्कटॉप ले रहा है, तो उसको तो मैं यही कहूंगा कि वो डेस्कटॉप पे जाए। आधे बजट में, लैपटॉप के आधे बजट में, अच्छा, आधे बजट में आपका डेस्कटॉप रेडी हो जाएगा। अच्छा, इतना फर्क होता है? जी सर। मतलब जो कॉस्ट एक लैपटॉप में होती है, जी, सेम प्रोसेसर, सेम उसके कंपोनेंट्स की कॉस्ट आपको एक अपना अगर कोई पीसी बनवाता है, जी जी, तो उसमें मिल जाएगी। बिल्कुल सर। अच्छा। देखिए, डेस्कटॉप का क्या है, हर चीज आपको रिप्लेसेबल मिलेगी। अच्छा। इंक्लूडिंग आपकी स्क्रीन आ गई, प्रोसेसर्स आ गए, बोर्ड्स आ गए, रैम्स आ गई, हार्ड ड्राइव्स आ गए। आजकल तो एसएसडी का जमाना है, तो ये सारी आप फ्यूचर में भी अपग्रेड कर सकते हो। अगर आज आपको लगा कि आपने एक i3 मशीन बना ली है, बेसिक मशीन हम जिसकी बात करें, उस पे आपने 8GB या 4GB रैम इस पे रख लिया, आपको आज लगा कि 2 साल के बाद मुझे अपग्रेड करना है, सेम प्रोसेसर पे आप नया वो लगा के रैम अपग्रेड करके आपका और वही डेस्कटॉप आपके 5 साल निकाल जाएगा। सिमिलरली अगर हम लैपटॉप की बात करेंगे, लैपटॉप पे सिर्फ हमें 2 अपग्रेड के ऑप्शंस मिलते हैं। एक तो हमारी रैम होती है, एक हमारा हार्ड ड्राइव को चेंज करके SATA SSD, या अगर उसका M.2 स्लॉट मिले या NVMe मिले तो उस पर हम कर सकते हैं। अदरवाइज हमारे पास लैपटॉप अपग्रेड करने का कोई भी ऑप्शन नहीं। जैसे कि आजकल ऑनलाइन गेमिंग का बहुत ट्रेंड चला है। गेमिंग का तो आजकल यूट्यूब पे हम देखते हैं कि लोग अर्न भी कर रहे हैं इससे। मैं चाहता हूँ आप पीसी बिल्डिंग के बारे में थोड़ा बताएं। अगर कोई गेमर ये वीडियो देख रहा है, उसके बारे में थोड़ी नॉलेज दें कि कितना बजट रहता है, क्या क्या पार्ट्स इंपॉर्टेंट होते हैं, क्या क्या पार्ट्स नहीं इंपॉर्टेंट होते। मैं चाहता हूँ इसके बारे में आप डिटेल में बताएं थोड़ा। तो देखिए, अगर हम गेमिंग पीसी की बात करते हैं, तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए, अगर हमें सिर्फ गेम्स ही खेलनी है तो हमें किस प्लेटफॉर्म पे, कौन से रेजोल्यूशन की हमें गेम्स को यूज करना है। अगर हम बेसिक गेमिंग पीसी की बात करें सर, उसके लिए 3060 ग्राफिक कार्ड आता है, जिसपे आपकी मोस्ट ऑफ द गेम्स आपकी चल जाएंगी लो रेजोल्यूशन। उसके बाद आपकी ग्राफिक कार्ड में बहुत से वेरिएंट है, 5060 है, 9080 आया हुआ है सर। हाई एंड में जाके आप जितनी आपकी रिक्वायरमेंट हो, जितना आपको इन्वेस्ट करना है इस पे, जितनी आपको इसको एक्सप्लोर करना है गेमिंग रीजन को, आप उस पे कर सकते हैं। लेकिन बेसिक ये है कि अगर आपको कोई गेमिंग पीसी बनाना है तो आपको किस पर्पस के लिए, अगर आपको ट्रेडिंग करनी है, लोग उसके लिए भी सर गेमिंग पीसी बनाते हैं कि अच्छा, उसके लिए क्यों? प्रोसेसर सर हाई एंड होता है, अच्छा, लैग नहीं होता सिस्टम में, मल्टीपल स्क्रीन का ऑप्शन आ जाता है आपके साथ। अच्छा अच्छा, जो ट्रेडर्स के लिए बहुत फायदेमंद होता है। उसके साथ साथ जो स्ट्रीमर्स हैं, हमारे यूट्यूबर्स, कई बच्चे फोन से भी स्ट्रीमिंग करते हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। हमारे अगर बात करें गेमिंग पीसी को बिल्ड अप करने के लिए, एक अप्रॉक्स आपको मैं एक बता दूं, हम किसी भी कस्टमर की अगर रिक्वायरमेंट हो आपके व्यूअर्स के थ्रू, हम 60-70,000 से हम आपके लिए गेमिंग पीसी को बिल्ड अप कर देते हैं। तो मैं आपको बता दूं, गेमिंग पीसी की भी सर 3 स्टेजेस हैं, बिगिनर, इंटरमीडिएट और हाई एंड। जो बिगिनर है सर, उसके लिए हम ये प्रेफर करते हैं, अगर आपके पास ज़्यादा बजट नहीं है तो हम आपको i5 की 12th जनरेशन, 13 जनरेशन प्रेफर करके 16 GB उसकी रैम हो, उसके साथ आपको 512 GB की NVMe SSD, M.2 SSD के साथ आपको लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा। उसके साथ साथ मैं आपको बताऊं, इसमें आजकल जो बड़ा हाइक पे है, Ryzen सीरीज बहुत चल रही है, Ryzen 9 चल रहा है सर, 9600 उसकी प्रोसेसर है, तो वो भी गेमिंग के लिए सर बहुत फायदेमंद है। अब कई कस्टमर्स क्या होते हैं जिनको सिर्फ इंटेल पे अपना पैसा इन्वेस्ट करना होता है, और कई गेमर्स होते हैं जिनको Ryzen सीरीज बहुत पसंद होती है। तो मैं तो यही कहूँगा सर, अगर हम बिगिनर की बात करें, जो भी बिगिनर अगर आपका सेटअप बनाना चाहता है, तो हम उसको
i5 की 12th जनरेशन दे देंगे, 16 GB रैम आ जाएगी, 512 GB की आपकी SSD इंक्लूड करके 3060 का हम उसको ग्राफिक्स कार्ड दे देंगे 4 GB का। ये आपका आ गया बिगिनर का। तो इसका बजट क्या रहेगा सर? ये मैंने आपको जैसे बताऊं, अप्रोक्स मैं एग्जैक्ट वैल्यू तो नहीं बता सकता, तो ये 60 to 70,000 में आपका इजीली बन जाता है गेमिंग पीसी। अब हम इंटरमीडिएट की अगर बात करें, जो हमारे लोकल फोटोग्राफर्स भी एडिटिंग के लिए यूज करते हैं, ये नहीं कि सिर्फ ये गेमिंग के लिए ही है, ये हमारे जो एडिटिंग करते हैं वीडियोग्राफर्स जो हमारे शूट्स करते हैं, तो ये उनके लिए भी फायदेमंद है। हम i7 पे जा सकते हैं। i7 की 13-14 जनरेशन लॉन्च हुई है सर लेटेस्ट पे, उसके साथ 32 GB की रैम आ जाती है, 1 TB की SSD आ जाएगी आपकी, और 5060 ग्राफिक कार्ड आता है सर एक इनवीडिया का। आप ऑनलाइन अगर गूगल पर सर्च करेंगे आपको उसकी ज़्यादा डिटेल्स मिल जाएंगी। तो ये भी एक इंटरमीडिएट सेटअप के लिए जिसपे आप मल्टीपल चीज़ें चला सकते हैं एक टाइम पे। तो ये इसकी अराउंड कॉस्टिंग रहती है 1 लाख to 135 के पास। अच्छा। तो जैसे मैं आपको बताऊं, अगर हम हाई एंड सेटअप पे जाएं तो कोर i9 सर लॉन्च हुआ है, थोड़ा टाइम हुआ उसको, मैक्सिमम लोगों को अभी इतना पता नहीं चला उसके बारे में। ये बहुत हाई एंड सीरीज आई है सर, जिसपे आप साइबर सेल्स में भी आप ये देखेंगे कि ये मशीन्स यूज की जाती हैं, हैकिंग, ट्रैकिंग। तो ये इतनी हाई एंड है सर, अगर आप इसको यूज करना चाहते हैं, आप इस पे i9 का प्रोसेसर, 64 GB रैम आ जाती है सर आपकी, ग्राफिक्स आ जाते हैं आपके, ग्राफिक्स आपका हाई एंड 32 GB तक चला जाता है, 64 GB तक चला जाता है। अच्छा। एज पर आपकी रिक्वायरमेंट आपकी क्या चाहते हैं। तो इस चीज के लिए तो इस सेटअप पे आप जितने पैसे लगाना चाहें वो भी कम है। अच्छा। इंटरमीडिएट तो एक हमारा बेसिक से ऊपर वाला पार्ट आ गया कि जो हम यूट्यूबर्स को भी देखते हैं कि वो यूज कर रहे हैं। अच्छा। जो ये हाई एंड है सर, ये हर कोई नहीं यूज करता, हर कोई अफोर्ड भी नहीं कर पाता, ये इतना हाई एंड है सर। तो मैं इसकी तो सर मैं कोई अप्रॉक्स कॉस्टिंग भी नहीं बता सकता। अच्छा। क्योंकि इसकी बारे में अगर मैं बताना शुरू करूंगा तो सर आपकी वीडियो भी छोटी पड़ जाएगी। अच्छा। तो इसके बारे में अप्रॉक्स मैं आपको यही बता सकता हूँ कि ये इतना हाई एंड है, अगर आप इसको एक बार यूज कर लेते हैं तो आपका किसी भी मशीन पे हाथ डालने का मन नहीं करेगा। अच्छा। तो पंकज जी, अगर हमारा व्यूअर कोई जम्मू से बाहर भी देख रहा है, हमारी स्टेट से कोई बाहर भी देख रहा है, तो आप क्या उसे कंप्यूटर असेंबल करके प्रोवाइड करा सकते हैं उसकी स्टेट में? बिल्कुल सर, आपको पैन इंडिया डिलीवरी अवेलेबल मिलेगी। आप कहीं से भी, किसी भी हमारे इंडिया के कोने से अगर आप हमारे व्यूअर्स के थ्रू आते हैं, हम आपको उसके साथ एक बहुत अच्छा पैकेज और आपको जो हमारे पे फेथ होगा सिस्टम बिल्ड करने का या कोई भी मशीन बिल्ड करने का, हम उस पर आप खड़ा उतरने की ट्राई करेंगे सर। तो जैसे कोई आपके थ्रू, आपके वीडियो के थ्रू हमारे पास आता है कोई मशीन बिल्डअप के लिए, तो सर आज के आपने टाइम में देखा होगा बहुत जगह लोगों में कंफ्यूजन रहती है कि हम कहीं से कोई चीज अगर ऑर्डर कर रहे हैं या हम किसी की शॉप पे जा रहे हैं, वो पार्ट हमें जेन्युइन डाल के दे रहा है या नहीं दे रहा है। कई जगह क्या होता है सर, फेथ नहीं होता, फर्स्ट टाइम कस्टमर होता है बंदा। तो हम क्या प्रोवाइड करते हैं सर, अगर हम आपको कोई मशीन सेटअप करके दे रहे हैं, जो भी आपके कंपोनेंट्स हम लगाएंगे, हम उसका एक प्रॉपर वीडियो बनाते हैं अनबॉक्स करने का। और सामान भी, ये एक H81 बोर्ड है लैब केयर का ब्रांडेड, एक 8 GB रैम, इंटेल का i3 4th जनरेशन प्रोसेसर, ये SSD आ गई, प्रोसेसर फैन आ गया। अब हम इसको करेंगे असेंबल। हम कस्टमर के या आपके व्यूअर के, जो भी आपका क्लाइंट हो, आपके वीडियो के थ्रू हम उनके नंबर पे व्हाट्सएप करते हैं कि हमने ये आपका कंपोनेंट अनबॉक्स किया है, हमने उसकी प्रॉपर वीडियो बनाई है। अगर कई कस्टमर्स ये चीज को ना बोलें तो हम हमें छोड़ के कहीं जा नहीं सकेंगे। अच्छा। तो पंकज जी के सोशल मीडिया हैंडल्स में अपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको कुछ भी इनसे पूछना है तो आप प्लीज इन्हें डीएम करें। तो मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहूंगा कि पंकज जी प्राइवेट सेक्टर में तो काम करते ही हैं, साथ में ये गवर्नमेंट ऑफिस में भी टैक्स अप्लाई करते हैं। तो उसके बारे में मुझे आप अपना एक्सपीरियंस बताइए। सर देखिए, गवर्नमेंट ऑफिस में सर आज से अगर आप 8 से 9 साल पहले की बात करें, 2017 से पहले की, तब हमारा चलता था 3 नंबर। अच्छा, 3 नंबर। उसके बाद हमारा 2017 की अप्रैल के बाद हमारा GST लॉन्च हो गया था, जब हमारा बजट लॉन्च। तो उस टाइम पे हमारी क्या थी, 3 नंबर के टाइम पे हमें जो ऑर्डर्स मिलते थे या हमने किसी गवर्नमेंट ऑफिशियल के थ्रू हमें कोई काम करना था, टेंडर लेना था, तो वो हमें रिटर्न्स में आता था, एक सप्लाई ऑर्डर बनता था, आज भी बनता है सर। अच्छा। लेकिन तब सारा रिटर्न में था। जब से GST आया उसके बाद हमारा जेम पोर्टल लॉन्च हुआ, ऑफिशियल गवर्नमेंट साइट,
तो उसके बाद हम वहाँ पे बिड लगा सकते हैं। हम एक स्टेट जम्मू कश्मीर में बैठ के हम किसी भी इंडिया के कोने में हम अपना सामान सेल आउट कर सकते हैं किसी भी गवर्नमेंट ऑफिशियल को। वो बिडिंग होती है सर। अच्छा। तो हम वहाँ पे भी हम अपनी सप्लाई देते हैं, हम अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं वहाँ पे। तो आज तक हमारा वहाँ से जो रिव्यूज हैं कोई भी हमसे नाराज होके नहीं गया सर। अच्छा। सब हम सेटिस्फाइड करके ही देते हैं कि हमें और प्रमोशंस मिले गवर्नमेंट के थ्रू, हम और काम कर सके और उनको सर्विसेज प्रोवाइड कर पाए। तो पंकज जी, जैसे आपने बताया कि आपको अपनी शॉप खोले हुए 8 से 10 साल हो गए जी। तकरीबन 2014 या 15 के दरमियान आपने खोली होगी ये शॉप जी। तो उस समय ये ऑनलाइन अमेजोन, फ्लिपकार्ट ये नया नया चला था, तब इतना नहीं था जितना आज की डेट में चला है। और अगर हम ऑनलाइन साइट्स में जाएं तो सबसे ज्यादा गैजेट्स ही हैं जो बिकते हैं ऑनलाइन में। तो क्या लगता है आपको कि आपका बिजनेस ऑनलाइन सेल की वजह से इफेक्ट हुआ है? सर देखिए, ऑनलाइन जब से आया है हर किसी बिजनेसमैन के काम पे फर्क पड़ा है। देखिए, जब ऑनलाइन नहीं था तो लोग क्या करते थे कि ब्लाइंड फेट करते थे किसी भी शॉपकीपर पे जो उनके नियर बाय होता था, उनकी वर्ड्स पे जाते थे, उनकी कमिटमेंट पे यकीन करते थे। जब से ये ऑनलाइन आया सर, वहाँ पे आपको गैजेट की कोई मैक्सिमम जो लोग हैं उनको इतनी ज्यादा नॉलेज नहीं है जितनी होनी चाहिए गैजेट जो परचेज कर रहे हैं। तो वो रिव्यूज पे जाके वो गैजेट परचेज कर लेते हैं। जब उनकी सर्विस की बारी आती है सर तो वहाँ पे परेशान होते हैं और फंस जाते हैं। यही चीज अगर आपने आफ्टर मार्केट किसी लोकल वेंडर से या लोकल शॉप से ली हो, आपको वो पूरी सर्विस प्रोवाइड करेगा। जैसे हम करते हैं कि अगर हमारा कोई क्लाइंट है जिसकी कोई चीज खराब हुई है तो हमारी तो कोशिश ये रहती है सबसे पहले कि हम विद इन डे उसको रिपेयर करके या रिप्लेस करके उसको सेटिस्फाइड करें। इन केस अगर कोई टाइम लगता है किसी चीज से रिपेयर करने में तो हम उनसे एक टाइम मांग लेते हैं कि उनको बार बार आना ना पड़े, कि उनका टाइम भी वेस्ट हो। इस वजह से हम अपनी तरफ से ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं कि कस्टमर को जो भी उनकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है वो सेम डे मिले। मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम सेम डे दे देते हैं। कई बार कोई चीजें फंस जाती हैं, आपको पता होगा गैजेट्स की दुनिया में बहुत कुछ होता है, तो कई बार हमें 1 से 2 दिन लग जाते हैं उनको सॉल्व करने। और जैसे सर हमारा आपको एक स्टोरी बताता हूँ, थोड़े टाइम पहले किया। तो हमारे एक आर्मी सोल्जर थे, हम लैपटॉप भी सेल करते हैं। अच्छा। तो हमने उनको एक लैपटॉप सेल आउट किया था उनके बेटे को। आई थिंक सो वो 7th 8th में पढ़ता होगा वो। तो उन्होंने लैपटॉप सेल हमसे परचेज किया। तो उनके बेटे को लैपटॉप चलाना इतना नहीं आता था। जैसे मैं आपको कह रहा हूँ, बेसिक नॉलेज की बात पे हम पॉइंट रखूंगा। तो हमने उनको जब सेल किया तो वो हमारे पास 4 से 5 दिन कंटिन्यू आते रहे। उनको बेसिक सेव ऑप्शंस, कोई वर्ड खोलना है, पावर पॉइंट खोलना है, एक्सेल का कुछ नहीं मालूम था। तो हमने अपने पास बिठा के उनको बेसिक नॉलेज दी। उसके बाद हमने उनको ये कहा कि आप अपने बच्चे को एक बेसिक कोर्स आता है 2 से 3 महीने का, वो करवाइए, तो आप उसको आगे इस फील्ड में कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। हमारी यही कोशिश रहती है सर कि हम किसी भी क्लाइंट को अपने पास आए हुए को जाने ना दें। जितनी उनकी हेल्प हो सके, जितना उनको हम मोटिवेट करके उनकी हेल्प कर पाए, उसे हमें ये प्लस पॉइंट रहता है सर। अगर हमने आपको सेटिस्फाइड कर दिया तो आप भी किसी ना किसी को हमारा रेफरेंस देंगे। जी जी। तो इससे हमारा बिजनेस और आगे बढ़ेगा। जी जी। तो मैं अपने व्यूअर्स से यही कहना चाहूंगा कि आप लोकल वेंडर्स को अपने सपोर्ट करें। आपके अगर कोई प्रोडक्ट खराब हो जाता है तो आप उसके पास जाके उसका समाधान ले सकते हैं इजीली। जैसे कि इन्होंने आप बताया कि इन्होंने लैपटॉप सेल किया, अगर उसमें कोई परेशानी आ रही है, इन्होंने सिखाया भी उनको। जी जी, है ना, सिखाया था। तो आप ऑनलाइन सामान जरूर लें। मेरे घर पे भी सामान आता है, आई एम श्योर आपके घर में भी आता होगा ऑनलाइन से सामान। आप ऑनलाइन भी सामान लें, बट एक बारी लोकल वेंडर से आप रेट कंफर्म कर लें। अगर आपको सस्ता लगता है तो इन्हें सपोर्ट करें। मैं सर यही कहूंगा, आप ऑनलाइन शॉपिंग करिए, जी भर के करिए। हम किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को हम डिमोरलाइज नहीं कर रहे कि वो खराब है। हम सिर्फ ये कहेंगे कि अपने व्यूअर्स को, हमारे जो कस्टमर आपके माध्यम से भी देख रहे हैं, मैं सिर्फ यही कहूंगा, आप हमसे एक बार रेट ले लीजिए। अगर आपको अच्छा लगता है, नहीं लगता है, बट आपको एक आइडिया आ जाएगा कि आप कोई भी गैजेट, कोई भी चीज अगर लेने जा रहे हैं, आपको उसके बारे में हल्का सा आइडिया आपके माइंड में होगा कि ये चीज हमें इतने की मिल रही है तो ये हमें लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो यही कहूंगा सर, दाल रोटी हमारे घर पे भी चलती है। जी। लोकल वेंडर को सपोर्ट करें। ऑनलाइन का तो हर आने वाले टाइम पे जमाना ही ऑनलाइन का। जी। और जो लोकल वेंडर आपके पास बैठे हैं, जो आपको सर्व कर सकते हैं सेम डे, उनको थोड़ा सा सपोर्ट करिए। जी। तो आईटी हार्डवेयर टेक्नीशियन की फील्ड में आप इसका फ्यूचर क्या देखते हैं? साथ ही साथ मैं जानना चाहूंगा इसके कैरियर ऑप्शंस, और अगर कोई नया इस फील्ड में आया है, ये काम सीखना चाहता है, तो वो किन गलतियों से बच सकता है? तो सर, मैं आईटी हार्डवेयर सेक्टर की अगर बात करूं
इसका इतना ज़्यादा फ्यूचर ब्राइट है सर। आप इस पे इतनी ग्रोथ कर सकते हैं, सिर्फ आपको मेहनत और डेडिकेशन रखनी है। ये आपको हर चीज़ वो देगा जो आपके सपने साथ हो जाएंगे। अब इसके मैं कैरियर ऑप्शन की अगर मैं बात करता हूँ, इस फील्ड में अगर आपको कैरियर बनाना है सर, आपको जैसे मैंने बताया बेसिक नॉलेज जो आपको आजकल सबसे बड़ा प्लस पॉइंट आपके पास यूट्यूब है, आप वहाँ से ले सकते हैं। उसके बाद कोर्सेज आते हैं, हार्डवेयर कोर्सेज हैं, नेटवर्किंग के कोर्सेज हैं, बेसिक कंप्यूटर एप्लीकेशन के कोर्सेज हैं। वहाँ से आप करके इसको आप स्टार्टअप कर सकते हैं आप कैरियर के तौर पे। उसके साथ साथ जो बिगिनर्स गलतियाँ कर देते हैं, हम आपको एग्जांपल के तौर पे मैं समझा देता हूँ कि एक टेक्नीशियन थे हमारी नज़र में, तो वो एक क्लाइंट के घर पे गए, उन्होंने एक सीसीटीवी इंस्टॉल किया। तो वो अप्रॉक्स अगर आपको ऐसे वर्चुअली बताऊं, उन्होंने एक सीसीटीवी इंस्टॉल किया तो उसकी उन्होंने ए वैल्यू मांगी, हालांकि उसकी वैल्यू बनती थी बी से सी। तो एक बिगिनर में और एक एक्सपीरियंस टेक्नीशियन में इतना ज़्यादा फर्क आता है सर। जब एक एक्सपीरियंस टेक्नीशियन जाएगा वो बी या सी वैल्यू अपनी कोट करेगा और उस वैल्यू के हिसाब से वो अपनी सर्विस प्रोवाइड करेगा। और अगर कोई बाहर का कोई तीसरा बंदा उसकी सर्विस को देखेगा, उसको दूर से पता चलता है कि एक्सपीरियंस का काम क्या है और बिगिनर का काम क्या है। तो बिगिनर क्या करते हैं, कम पैसों के लिए कस्टमर क्लाइंट की जो सर्विस है वो खराब कर देते हैं, जिससे एक इंसान की वजह से बाकी टेक्नीशियंस की इमेज पे भी फर्क पड़ जाता है। तो ये गलतियों से आपको बचना है और इस सेक्टर में आपको ये चीजें बहुत काम आएगी। अगर आप ये गलतियों से बचेंगे, ये आपको बहुत ग्रोथ करवाएगा। तो अगर आसान भाषा में समझना मैं चाहूँ इस बात को, आप ये कहना चाह रहे हैं कि अगर आपका कोई काम कम पैसों में करने के लिए राजी हो जाता है जी, तो जरूरी नहीं है कि वो स्किल्ड पर्सन है, आप ये कहना चाह रहे हैं? जी जी जी, क्वालिटी बहुत मैटर करती है। स्किल्ड और अनस्किल्ड की तो मैं बात अभी नहीं करना चाहूंगा, क्वालिटी की बात करूंगा। आप किसी भी नए एक टेक्नीशियन से काम करवाए और आप एक एक्सपीरियंस लेमैन से काम करवाए, आपको जमीन आसमान का फर्क दिखेगा कि एक स्किल्ड और एक एक्सपीरियंस लेमैन में कितना अंतर होता है। तो आपके कहने का मतलब कि इंसान को अपनी स्किल पे वर्क करना चाहिए। स्किल पे हमें अपनी स्किल्स डे बाय डे इम्प्रूव करनी है, क्वालिटी हमारी ऑटोमेटिकली इम्प्रूव होती जाएगी। तो पंकज जी, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। जी सर। तो हमारे व्यूअर्स के लिए अगर आप एक मैसेज देना चाहें तो मैं आपको यही मैसेज देना चाहूंगा इस वीडियो की एंड में, जो ये हमारी लाइन है, जो ये हमारा सेक्टर है आईटी हार्डवेयर, अगर हम बात कर रहे हैं आईटी सॉफ्टवेयर की, तो किसी भी इंसान को हर चीज़ की नॉलेज होती है, लेकिन उसको बेसिक नॉलेज के बारे में बहुत कम पता होता है। तो उसके लिए लोग क्या करते हैं, मैक्सिमम टाइम ऑनलाइन जाके किसी गैजेट के लिए सर्च करेंगे, उनकी रेटिंग देख के उसको परचेज करेंगे, चाहे वो उस रेटिंग के बिहार पे वो कैपेबल हो भी ना। तो इसलिए सबसे पहली बात यही और आखिरी कहूँगा कि आप अपने लोकल वेंडर के पास जाएं, एक प्रॉपर गाइडेंस लें, चाहे उनसे सामान लें या ना लें, गाइडेंस उनसे लें, फिर जाके आप चाहे ऑनलाइन शॉपिंग करिए। तो यही मैं कहना चाहूँगा लास्ट में। थैंक यू। मैं बोल देता हूँ फिर से। तो एक चीज़ मैं केशव जी को कॉन्ग्रेट्स करना चाहूँगा, ये इतना अच्छा काम कर रहे हैं। तो इनके चैनल को सर सपोर्ट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मेरी इनके लिए गुड विशेस है सर। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया।